आ गया आ गया, आपके गांव में, आपके अपने कस्बे में छाता रिपेयर करने वाले भैया की गाड़ी पहुंच गया। आइए बहनों और भाइयों, आप अपने पुराने और बिगड़े हुए छाते को ठीक करवाइए और नए छाते की खरीदारी कीजिए। दोस्तों साथियों, सावन भादो के मौसम आ गया। आइए यहाँ पर छाते के रंग बिरंगे कपड़े, छाते की डंडी, छतरी की कमानी, बटन वाला छाता और छतरी की मुट्ठी आदि सभी सामान गाड़ी पर उपलब्ध है। तो आइए अपने छाते को ठीक करवाइए या नया बढ़िया दमदार छाता खरीद कर ले जाइए। बहनों भाइयों, आइए बरसात का समय है, आइए बरसाती मौसम में सर्दी और बारिश से बचने के लिए गाड़ी से रंग बिरंगे छतरी खरीद कर ले जाइए। छाते रिपेयर करवाकर या नए छाते खरीद कर आप अपने परिवार की सुरक्षा और सुविधा को बढ़ा सकते हैं। आइए छाता ठीक करवाइए, रिपेयर करवाइए या खरीद कर ले जाइए। हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको सभी तरह के ठोस, मजबूत, रंग बिरंगे और आकर्षक छाते मिलेंगे। और यहाँ पर आप अपनी फटी पुरानी छाते को ठीक करवा सकते हैं, तो जल्दी आइए और अपने छाते को ठीक करवाएं या नए छाते खरीद कर ले जाएं। हाँ हाँ, जल्दी आइए, आपका स्वागत है। हम आपको सभी बेहतरीन सुविधाओं के साथ छाते की खरीदारी और रिपेयर करवाने में मदद करेंगे। आइए, गाड़ी आगे जाने वाली है, आइए बरसात के मौसम में अब भींगने की जरूरत नहीं है। आइए छाते खरीद कर ले जाइए। आइए बहनों भाइयों, हमारे गाड़ी पर आपको नए नए मजबूत और टिकाऊ छाते मिलेंगे और रिपेयर के लिए सभी सामान उपलब्ध हैं। आप आसानी से अपनी छाते को ठीक करवा सकते हैं। आइए पुरानी छाता ठीक करवाने के लिए गाड़ी से अभी संपर्क करें। आइए आइए, छाते को ठीक करने वाले भैया आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। आइए सावन भादो की बारिश से बचने के लिए बरसाती छाता बटन वाला छाता खरीद कर ले जाइए। यहाँ पर आपको सभी तरह के ठोस, मजबूत, रंग बिरंगे और आकर्षक छाते मिलेंगे। और यहाँ पर आप अपनी फटी पुरानी छाते को ठीक करवा सकते हैं, तो जल्दी आइए और अपने छाते को ठीक करवाएं या नए छाते खरीद कर ले जाएं। हाँ हाँ दोस्तों साथियों, छाते रिपेयर करवा कर या नए छाते खरीद कर आप अपने परिवार की सुरक्षा और सुविधा को बढ़ा सकते हैं। आइए छाता ठीक करवाइए, रिपेयर करवाइए या खरीद कर ले जाइए। दोस्तों, ऐसी ही और रिकॉर्डिंग सुनने के लिए हमारे चैनल ऑडियो वीडियो मिक्सिंग पॉइंट माँ अनंता स्टूडियो को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और एक बढ़िया सा कमेंट करें। धन्यवाद।